गुड मॉर्निंग स्टूडेंट। आज हम इंग्लिश में करेंगे मिसिंग लेटर। सबसे पहले हम डेट डालेंगे 15/6/21। हेडिंग लिखेंगे हम मिसिंग लेटर। ई की साउंड हम कर रहे हैं, इसमें ई की साउंड के वर्ड्स हैं, इन्हें हमें कंप्लीट करना है। आर यहाँ पे लगाएंगे ई, RED रेड। PEN पेन। बेल BELL बेल। NET नेट। BED बेड। WED वेड। SET सेट। LED लेड। HEN hen। WELL well। BEG bag। EGG egg। MEN men। TEN ten। SELL cell। DEN den। GET get। WET wet। सब में देखो ई लगाया है, यहाँ देखो RED रेड, यहाँ पे हमने ई लगाया तो ये जो वर्ड है ये कंप्लीट हो गया। ठीक है, ऐसे ही हमने ई लगाकर इसे कंप्लीट करना है। और बोल बोल के लिखोगे सब बच्चे।